सीलिंग फैन पर खट खट की आवाज़ आने का क्या कारण हो सकता है? तो सबसे पहले बैरिंग के ख़राब होने पर भी सीलिंग फैन पर खट की आवाज़ बनने लगता है, या फिर शाफ्ट का कट जाने, लूज होने के कारण भी पंखे पर आवाज़ बनता है। तो इसके लिए सबसे पहले बैरिंग को इस प्रकार से चेक कर देखना है। अगर लूज हो तो यहाँ पर टक लगाकर इसको हम ठीक कर सकते हैं आवाज़ को, और इसके ऊपर वाले साइड का भी बैरिंग को, इसके सीट को देखना है। अगर लूज हो तो उस पर भी टक लगाकर ठीक कर सकते हैं।